अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, खैर आफियत से होंगे। तो आज हम बना रहे हैं कश्मीरी आलू गोश्त। बहुत ही मज़ेदार ये रेसिपी बनती है। तो सबसे पहले लिए कढ़ाई के अंदर शामिल किया है 1.5 कप ऑयल हमने कुकिंग ऑयल लिया है, आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 3 अदद बारीक चॉप किए हुए प्याज को हम हल्का सा ब्राउन कर लेंगे, फुल ब्राउन नहीं करेंगे। हल्का सा कलर आना शुरू हो गया प्याज के अंदर, शामिल करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट 1.5 टीस्पून। हल्का सा भून लेंगे अदरक लहसुन को। शामिल करेंगे गोश्त हमने लिया 1.5 किलो बड़े का, और गोश्त लिया है पुट का, आप कोई भी ले सकते हैं, मिक्स ले सकते हैं, रान का ले सकते हैं। हल्का सा भून लेंगे गोश्त को। इसमें शामिल करेंगे गरम मसाला, तेज़पात, दालचीनी, मोटी इलायची, सब्ज़ इलायची, लौंग और काली मिर्च। अच्छी तरह भून लेंगे गोश्त को, महक ख़त्म हो जाएगी गोश्त की। शामिल करेंगे नमक 1 टीस्पून, हल्दी आधा टीस्पून। मज़ीद और भून लेंगे गोश्त को। जो हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें, ये आपका प्यार और मोहब्बत होती है, लाइक भी कर दें। 5 अदद टमाटर चॉप किए हुए, छिलका उतारा है टमाटर का, ये देख लें। इस तरह क्यूब कटाई कर ली है। बड़े साइज़ के टमाटर जल्दी से गल जाते हैं। भूनते रहेंगे हाई फ्लेम पर। शामिल करेंगे पानी 3 गिलास। हल्की आंच पर ढकना दे देंगे, अच्छी तरह गोश्त गल जाए। पानी खुश्क हो चुका है। गोश्त को अच्छी तरह भून लेंगे, टमाटरों को भी। बहुत ही मज़ेदार खुशबू आ रही है। 1 टीस्पून लाल मिर्च, आधा टीस्पून ज़ीरा पिसा हुआ, आधे से आधा टीस्पून धनिया पिसा हुआ। मज़ीद और भून लेंगे हाई फ्लेम पर। दही शामिल करेंगे 1 कप फेंटी हुई। जिस टाइम दही शामिल करें तो फ्लेम जो है ना बिल्कुल नॉर्मल कर दें। शामिल करेंगे आलू, 4 अदद आलू थे, लंबे साइज़ में दरमियान में काट लिया है। अच्छी तरह भून लेंगे। शामिल करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च साबित वाली, और पानी शामिल कर देंगे 2 गिलास, ताकि गोश्त और आलू अच्छे से गल जाए। हल्की आंच पर छोड़ देंगे। ढकना दे देंगे ऊपर। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी तैयार हो चुकी है। तो कैसी लगी हमारी रेसिपी हमें कमेंट्स बताइए। जो हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं।